नाज़रीन, आज हम इस मौजू पर बात करेंगे कि बुर्किना फ़ासो में टायरों की सड़क बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई, इस सड़क की हकीकत क्या है और आने वाले दौर में इस सड़क से क्या क्या फ़ायदे और नुकसानात हो सकते हैं। नाज़रीन, अगर कोई आपसे कहे कि टायरों से सस्ती, पायदार और माहौल दोस्त सड़कें बन सकती हैं तो शायद आपको ये एक मज़ाहिया बात लगे, लेकिन बुर्किना फ़ासो में इब्राहिम ट्राओरे ने एक ऐसा अनोखा मंसूबा शुरू किया है जो पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। जी हाँ, यहाँ पर पुराने, नाकारा और कचरे में फेंके जाने वाले टायरों को ज़मीन पर बिछा कर इनके ऊपर सड़कें तमीर की जा रही हैं और यह सिर्फ कोई तजुर्बा नहीं बल्कि एक मुकम्मल रोड नेटवर्क का हिस्सा बन चुका है। सवाल पैदा होता है कि आखिर इब्राहिम ट्राओरे को यह अजीबोगरीब रास्ता क्यों अपनाना पड़ा। क्या ये सस्ती टेक्नोलॉजी है? क्या इसके पीछे कोई माहौलियाती हिकमत अमली है? ये वो सवालात हैं जिसने दुनिया भर के इंजीनियर्स को परेशान करके रख दिया है। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि ये प्रोजेक्ट कैसे बुर्किना फ़ासो की तरक्की बदल रहा है और क्यों दुनिया भर के इंजीनियर्स अब इस अफ्रीकी कौम से सीखने की कोशिश कर रहे हैं। ये वीडियो बहुत ही दिलचस्प होगी, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। ये वो मुल्क है जो बैनुल अक़वामी कर्ज़ों पर गुजारा करता था। इसका सारा स्ट्रक्चर तबाह हाल था, यहाँ तक कि सड़कें अक्सर बारिशों में बह जाती थीं या गर्मियों में फट जाती थीं और शहरों को मिलाने वाले रास्ते टूटे हुए थे। स्कूल बसेस, फायर ब्रिगेड्स और दूसरी गाड़ियां हादसों का शिकार होती थीं। इब्राहिम ट्राओरे ने सोचा कि कोई ऐसा हल निकाला जाए जो कि कम खर्च, देर पा और माहौल दोस्त हो। इसी पेशे नज़र में पुराने टायरों से सड़कें बनाने का मंसूबा सामने आया। वही टायर जो नकारा होने के बाद कचरे का हिस्सा बन जाते हैं, जिन्हें जलाने से माहौलियाती आलूदगी होती है या फिर नदी नालों में फंसकर माहौलियाती आलूदगी का सबब बनते हैं। इन्हीं टायरों को इब्राहिम के मशवरे से ज़मीन पर बिछाया गया। इन पर ख़ास किस्म का केमिकल डाला गया जो कि रबड़ से चिपक जाता है और गर्म और सर्द मौसम को बर्दाश्त कर सकता है। माहिरीन का कहना है कि ये तकनीक ना कि सिर्फ पायदार है बल्कि रवायती सड़कों के मुकाबले में 40% कम है। यही नहीं बल्कि ये सड़कें बारिश और ज़लज़ले के झटकों को बेहतर तौर पर जज़्ब कर सकती हैं। रबड़ की खासियत ये है कि ये कंप्रेशन बर्दाश्त कर सकता है और जल्दी फटता नहीं। यही वो वजह है कि बुर्किना फ़ासो की बहुत सी बस्तियां शहरों से जुड़ चुकी हैं। जहां पहले जाने में 5 घंटे लगते थे, वहां अब सिर्फ चंद मिनटों में पहुंचा जा सकता है। इसी मंसूबे से ना सिर्फ सड़कें बनी बल्कि बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी मिला, जिससे बहुत सारे घरों में खुशहाली है और लोगों के मसाइल भी हल हुए। इससे ना सिर्फ बेरोज़गारी कम हुई बल्कि लोगों को अपने ही मुल्क में तरक्की का एहसास हुआ। कुछ माहिर साइंसदानों ने यह भी मशवरा दिया कि इन टायरों के खलाई दरमियानी जगहों में रेत या मखसूस प्लास्टिक मटीरियल भरा जाए तो इनकी मजबूती मज़ीद बढ़ सकती है। ये काम भी आजमाया जा रहा है। लेकिन यहाँ एक और बात भी बहुत दिलचस्प है। इस मंसूबे के ज़रिए बुर्किना फ़ासो ने अपनी इंपोर्ट में भी कमी की है। आम तौर पर सड़कों में इस्तेमाल होने वाला ज़्यादातर मवाद बाहर से मंगवाया जाता है जो कि ज़र मुबादला पर दबाव डालता है। लेकिन अगर पुराने टायरों जैसे मुकामी और नकारा मटीरियल से काम लिया जाए तो माईशत पर जो बोझ कम होता है। यही वो चाल है जो इब्राहिम ट्राओरे ने खामोशी से खेली और बैनुल अक़वामी माशरी शिकंजों को चकमा दिया। इस मंसूबे पर अब दुनिया भर की नज़रें हैं। कई अमरीकी मुल्कों के माहिर साइंसदान यहाँ आकर इस सड़क का मुआयना कर रहे हैं ताकि इसको अपने यहाँ अपनाया जाए। कुछ यूरोपीय माहौलियाती अदारों ने इस रोड को इको रोड का नाम देकर इसे सराहा है। इनका कहना ये है कि अगर तरक्की याफ्ता ममालिक भी इन रोडों को कम ट्रैफिक वाले इलाकों में आजमाएं तो आलूदगी में वाज़िया कमी आ सकती है। लेकिन इब्राहिम ट्राओरे के लिए ये एक सिर्फ रोड मॉडल नहीं बल्कि एक नज़रिया है जो खुद इन्हिसारी का, मुकामी ताकतों पर भरोसे का और ये साबित करने का कि अगर नीयत साफ़ हो तो एक गरीब मुल्क भी दुनिया को हैरान कर सकता है। और हकीकत ये है कि वो ये कर चुका है।